क्या आपको पता है 5 रुपए के पान के पत्ते के ऊपर घी लगाकर उसे तवे पर सेक कर आप अपने बच्चों के कफ को दूर कर सकते हैं? तो आपने पान के पत्ते देसी घी लगाकर गरम कर लिया। अब शुरू में जब गरम है तो हल्का-हल्का हाथ से आपने सिकाई करनी है। उसके बाद थोड़ा-सा सहने लायक हो जाए तो आपने बच्चे के छाती पर लगाना है और बैक साइड में लगाना है। आगे-पीछे लगाकर अच्छे से थोड़ा-सा कपड़े से लपेट दीजिए ताकि वो स्टिक रहे और बच्चे बहुत अच्छी गहरी नींद सोएगा और आप देखेंगे सुबह बच्चों का कफ पॉटी के थ्रू निकल जाएगा। ये बिल्कुल आज़माई हुई रेमेडी है तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। बच्चों को बहुत ही अच्छी राहत मिलेगी। थैंक यू।